Hi everyone. In this video, we'll discuss about the probability. And probability, we discuss about the tree diagrams, how to use tree diagram to calculate combined probabilities of two independent events. Let me explain you with the example here. Let's say Rohan has a bag with 7 blue pencils and 3 red pencils. Rohan has a bag with 3 blue pencils and 3 red pencils and 7 blue pencils. He picks a pencil at random from the bag. Replace it and then pick again. At random, draw a tree diagram to represent the situation and use it to calculate the probabilities. Now, this is the question here. Now, Rohan has the bag with 7 blue pencils and 3 red pencils. He picks at the pencils random and he replaces it. Now, we have to calculate the probabilities of the different events. Now let's draw the tree diagram first of this question. Have you understood? Please read again the question, pause it here and understand the problem first. Now, let's come to the situation of making tree. Now, first thing is, 7 blue pencils we have and 3 red pencils we have, right? In all, we have total 10 pencils, right? Total we have 10 pencils. Now, the probability of getting blue pencil is 7 upon total pencils are 10, 7 upon 10. The probability of getting the red pencil is 3 upon 10, right? And again, the probability will not change because at all the time it replaces it. That means, ye uthata hai pencils ko, apas usme rakh deta hai. Ye cheeze change nahi hongi, right? Now, tree diagram banate samay dhyan rakhna padega hame. Pehle hum tree diagram banate hain yahan pe ki mere paas ye pencils ka box hai yahan pe sara. इसके अंदर पेंसिल रेड और ब्लू पेंसिल्स पड़ी हैं। अब मैं उठाता हूँ, सपोज करो ब्लू पेंसिल मैंने उठाई, उसकी प्रोबेबिलिटी क्या आएगी? 7 अपॉन 10, राइट? और रेड पेंसिल उठाने की प्रोबेबिलिटी क्या आएगी? 3 अपॉन 10। अब उठा तो लिया है, वापस उसे रख दिया, दोबारा ही उठाता है ब्लू पेंसिल, उसकी प्रोबेबिलिटी क्या रहेगी? 7 अपॉन 10। अब रखने के बाद दोबारा उठाता है, रेड की प्रोबेबिलिटी क्या रहेगी? वही रहेगी, दैट इज 3 अपॉन 10। यहां से ब्लू की पेंसिल प्रोबेबिलिटी क्या रहेगी? 7 अपॉन 10। और रेड उठा के आप रखने में रेड की प्रोबेबिलिटी क्या होगी? 3 अपॉन 10, राइट? एंड सो ऑन, हम आगे बढ़ते ले जाएंगे, लगता जाएगा, उठाते जाएंगे, तब मैं पास आता जाएगा। अब ये दो स्टेज को समझने की कोशिश करते हैं प्रोबेबिलिटी को। हियर अगेन से दिस इज प्रोबेबिलिटी एंड दिस आउटकम इज व्हाट। यहां पे आने के बाद हम आउटकम कह सकते हैं दिस टू आर द ब्लू, यानी कि आउटकम क्या है यहाँ पे? लेट्स से यहाँ लिखते हैं हम आउटकम्स, यहाँ लिखते हैं प्रोबेबिलिटी। अब दो इवेंट्स की हमने बात की, दो इवेंट्स की प्रोबेबिलिटी लिखने की कोशिश करते हैं। अब ये फर्स्ट इवेंट हुआ है, दैट इज ब्लू एंड ब्लू, इसका आउटकम क्या है हमारा? ब्लू एंड ब्लू, राइट? ब्लू एंड ब्लू आउटकम आया है। यहां पे आउटकम क्या है? ब्लू एंड रेड, ब्लू एंड रेड। यहां पे आउटकम क्या है? रेड एंड ब्लू, रेड एंड ब्लू। यहां पे आउटकम क्या है? रेड एंड रेड, that is red and red. अब कैलकुलेट करते हैं, ये प्रोबेबिलिटी है ब्लू और ब्लू आने की प्रोबेबिलिटी, यानी कि यहाँ पे हमारा काम क्या एंड हो रहा है, यानी कि ये भी आया उसको दिया एंड, मतलब मल्टीप्लिकेशन। यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे, that is 7 upon 10 को 7 upon 10 से, तो प्रोबेबिलिटी जाएगी 7 upon 10 into 7 upon 10, that is 49 upon 10। Now here the probability ब्लू एंड रेड, ब्लू इज अगेन 7 by 10
एंड रेड इज 3/10, दैट इज 21/10. यहाँ हम देखेंगे रेड है पहले, दैट इज 3/10, देन ब्लू 7/10, दैट इज 21/10. रेड रेड 3/10 इंटू 3/10 इज 9/100. Here are the probabilities of all the events. Now, this was the tree table. Now, it can be on the third stage, fourth stage, fifth stage. The things are would be remain same. अब कुछ क्वेश्चन ये आ सकता है कि let me ask you the first question कि दोनों आउटकम ब्लू हो, आंसर क्या होगा? 49/100. ठीक है. Let me ask you the second question here. First question let be two red pencil. आंसर क्या होगा? 9/100. Let me ask you second question. No red pencil. यानी कोई पेंसिल रेड नहीं आनी चाहिए. इसका मतलब क्या हुआ? यानी कोई भी पेंसिल रेड नहीं आने की कौन सी प्रोबेबिलिटी हुई? यानी ब्लू ब्लू वाली. ठीक है, इसमें भी रेड है, इसमें भी रेड है, इसमें भी दोनों ही रेड है, तो कौन सा अच्छा है? ब्लू वाला. तो आंसर क्या होगा हमारा? 49/100. अब ये चीजें एनालाइज करने की बात है, जरूरी नहीं क्वेश्चन पूछा जाए कि दोनों ब्लू होने चाहिए. कैन बी आस्क कोई भी रेड नहीं है. ऑब्वियसली द ओनली केस लेफ्ट विद दिस ब्लू एंड ब्लू. आंसर हियर इज 49/100. अब क्वेश्चन घुमा के पूछा जाता है, तीसरा क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे. एटलीस्ट वन ब्लू पेंसिल, मतलब एटलीस्ट वन ब्लू पेंसिल, मतलब सीधा सा है कम से कम एक पेंसिल आपकी ब्लू होनी चाहिए. यानी एक पेंसिल तो ब्लू होनी चाहिए. कौन कौन से केस हो गए? यहाँ पे दोनों पेंसिल ब्लू है चलेगा, यहाँ पे एक ब्लू है चलेगा, यहाँ एक ब्लू चलेगा, यानी तीनों केस हमारे चलेंगे. इसका मतलब आंसर होना चाहिए हमारा तीनों का सम, दैट इज 49/100, देन 21/100, देन अगेन 21/100, राइट. अब इन तीनों का प्लस करते हैं हम, 49 + 21 + 21, ये हो गया 91/1 + 1 = 2 and 9 = 11, एंड दिस इज अपॉन 100, राइट. एंड नाउ एटलीस्ट वन ब्लू पेंसिल, कैन वी से दैट ब्लू ब्लू रेड रेड ब्लू आर आर, यानी कि जितने भी आपके पॉसिबल कॉम्बिनेशन हो यही, इसके अलावा कोई पॉसिबल कॉम्बिनेशन नहीं है. यानी इन तीनों चारों का प्रोबेबिलिटी का सम ऐड करेंगे तो हमारा 100/100 आना चाहिए. करके देख लेते हैं, 49 + 21 + 21 + 9, यस 100 आता है, 100/100, दैट इज 1. इसका वाला सारे सैंपल स्पेस यहाँ कवर्ड है. और दूसरी बात ये एटलीस्ट वन ब्लू पेंसिल की बात हो रही है, हम ये कह सकते हैं कि ब्लू किसमें नहीं है? इसमें नहीं है, इसके अलावा सारे केसेस में ब्लू है. तो आंसर इसमें ऐसे भी आ सकता है, सारा केस यानी कि वन प्रोबेबिलिटी माइनस वो केस में ब्लू है नहीं, वही केस है दैट इज रेड रेड वाला. कितना है? 9/100, दैट इज 91/100. आंसर तब भी वही आता है, राइट. एक केस और ले लेते हैं आखिरी में, वन पेंसिल ऑफ ईच कलर, यानी कि एक वन पेंसिल ऑफ ईच कलर, यानी कि क्वेश्चन का मतलब ये हो गया कि दो पेंसिल उठा रहे हैं तो दोनों का कलर अलग होना चाहिए. यानी कौन से केस होंगे? येलो केस होगा और येलो केस होगा. यानी कि 21/100, 21/100 प्लस 21/100, दैट इज 42/100, और यू कैन से 21/50. हाँ, इस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं. हमने डिस्कस किए जो इवेंट्स इंडिपेंडेंट थे, और थ्री मेथड हमने अभी डिस्कस किया. नेक्स्ट वीडियो हम इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट वीडियोस की बात करेंगे और थ्री मेथड को एनालाइज करने की कोशिश करेंगे. आई होप यू अंडरस्टैंड दिस प्रॉब्लम, दिस इज वेरी वंडरफुल वे, एंड सभी एग्जाम्स में ये बहुत इंपॉर्टेंट है और आता भी है. इसको कहते हैं हम थ्री मेथड. थैंक यू, प्लीज पोस्ट योर रिप्लाई. हैव अ नाइस डे.